ये देखिए हरियाली का नज़ारा। बारिश का मौसम है और हरियाली कैसी सुंदर सुंदर लग रही है। इस मौसम में ड्राइविंग का सबसे अच्छा मज़ा यही है। चारों तरफ लंबी लंबी हरियाली, एकदम बढ़िया मौसम। ऐसी हरियाली में तो मन एकदम खुश हो जाता है। ड्राइविंग का असली मज़ा इसी हरियाली के बीच में ही है। चारों तरफ हरियाली, दूर दूर तक हरियाली। ये बीच में छोटे छोटे गांव, शुद्ध हवा, शुद्ध पानी। जीने का असली मज़ा तो यही है। ना कोई प्रदूषण, ना कोई हल्ला गुल्ला, सब मस्त एकदम।